खुराक खत्म हो जाने की वजह से जंगल के सारे जानवर मर जाते हैं। सिर्फ ये कुत्ता, बत्तख और लोमड़ी बच जाते हैं। कुत्ता अंडों के लालच में अपना दूध भी बत्तख को दे देता है, लेकिन बत्तख फिर भी अंडा नहीं देती है। कुत्ता लोमड़ी के पास जाता है और उसे सारी बातें बताता है। चालाक लोमड़ी बत्तख को पिलाने के लिए एक दवाई देती है। कुत्ता लोमड़ी की बात मानकर सारी दवाई बत्तख को पिला देता है, लेकिन बत्तख फिर भी अंडा नहीं देती है। अगली बार चालाक लोमड़ी कुत्ते को एक तलवार देती है और बत्तख को मारने को कहती है। बेवकूफ कुत्ता लोमड़ी की बातों में आकर बत्तख को मार देता है। चालाक लोमड़ी का मकसद पूरा हो जाता है और वह बत्तख को पकाकर खा जाती है। जब कुत्ता घर जाकर देखता है तो बत्तख ने बहुत सारे अंडे दिए होते हैं। यह बेवकूफ कुत्ता अपनी इस हरकत पर बहुत पछताता है।